कीकर की छाल को आप निकालिए। कीकर की छाल लगभग 4-5 ग्राम, उसके अंदर कीकर की छाल के अंदर यदि आप थोड़ा सा मिला देते हैं तुलसी के 2-3 पत्तियां और थोड़े से 1-2 दाने काली मिर्च या लौंग, काली मिर्च, तुलसी की पत्तियां और कीकर की छाल, इसका आप बना करके पीजिए काढ़ा। इस काढ़े को पीने से आप देखेंगे यह गले के लिए अत्यंत है लाभकारी। इससे आपकी जो कफ है वह निकल जाएगा, कैसा भी रुका हुआ बलगम है वह निकल जाएगा, बहुत ही लाभकारी है। इससे जो आपकी एलर्जिक प्रॉब्लम है वह भी दूर हो जाएगी, जो कफ की समस्या है वह भी समाप्त हो जाएगी। तो आपके गले के रोगों के लिए, आपके कफ के रोगों के लिए बहुत ही लाभकारी है।